हेलो एवरीवन। 5 मिनट में खांसी से छुटकारा पाए। आप एक गिलास गर्म दूध में थोड़ा सा हल्दी मिलाकर रोज पिए। आपको खांसी में तुरंत आराम मिलेगा। हल्दी वाली दूध आपको कई समस्याओं से छुटकारा दिला सकता है। सर्दियों के दिनों में यह आपको कई समस्याओं से छुटकारा दिला सकता है। दोस्तों, आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करता हूँ। मेरे वीडियो अच्छे लगे शेयर लाइक जरूर करें। मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर ले। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत माता।